आपको यही दिखाना है यहाँ पे, कैसे डिसिप्लिन से लोग वेट कर रहे हैं आगे की गाड़ी आगे जाने के लिए। नो हॉन्किंग, यहाँ पे कोई हॉर्न बजाता नहीं है। मैं आपको एक एक्सपीरियंस बताता हूँ। मैं जब नया नया स्टूडेंट था, ऑस्ट्रेलिया में आया था, और मैं दोस्त के साथ कार में जा रहे थे, शाम को 5:30-6 बजे की टाइम था, और ट्रैफिक फुल ऑन बैक टू बैक रश आवर का। और हमारे गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो गया। नए नए आए थे तो पता नहीं था कि गाड़ी कितना पेट्रोल खाती है। एंड वी वे जस्ट लेफ्ट स्टैंडेड ऑन द हाईवे। लेकिन पीछे ये लंबी लाइन लगी हुई थी गाड़ी की, लेकिन एक हॉर्न नहीं बजा। यहाँ पे हॉर्न का मतलब है गाली देना। जनरली यहाँ पे हॉर्न बजता नहीं है, लेकिन जब बजता है इसका मतलब गाली देना। पीछे का बंदा आया, ही जस्ट रोल्ड अप स्लीव्स, ही हेल्प्ड अस पुश द कार अवे। और हम लोग साइड लाइन पे हम लोग जाके लेके गए लेन में। बट दैट काइंड ऑफ डिसिप्लिन ड्राइविंग एंड ऑन द रोड कहीं नहीं देखा मैंने। कल्चर शॉक या कल्चर सरप्राइज।